हाँ जी जनाब वेरी वेरी गुड मॉर्निंग फ्राम एक्ए सलीमा ठीक है जी। तो सलू भाई जी इस टाइम सलीमा खलोते हैं जनाब। तो ए पिछे तुम चेक करो जनाब क्या खूबसूरत नज़ारा आ रहा है ठीक है जी। एज़ यूजल तुम जनाब सलू भाई लूड़ लूड़ फेर रहे हैं तो नज़ारे करवा रहे हैं। आए हाय हाय सामने वेखो जनाब इन कबाब फैक्ट्री है जनाब। तुर्किश बड़ा फेमस रेस्टोरेंट जेह्ड़े माल्टा च रहिंदे ने उन्होंने पता होवे। तो जनाब इतने सलू भाई जी लूड़ लूड़ फेर रहे हैं ठीक है जी। तो अपनी सलू पंजाबी फैमिली जनाब नज़ारे भी करा रहे हैं। अज तो मौसम भी बड़ा जिहा ना कमाल का आया वे ठीक है जी। अज मैं थोड़ा सा काम आया सा तो मैं क्या चलो जी इत्थे भी थोड़ा सा बना दईए। वो कहते हैं ना जनाब गलियां तो सारे फेरते हैं कुछ ऐसी गली फिरो जिथे तुहाडा निशान है। तो सलू भाई का माल्टा की हर गली च निशान रहेगा। खुश रवो हसते वसते रवो। पाकिस्तान जिंदाबाद।